डॉक्टर साहब अभी आए नहीं, इतनी देर हो गया, बहुत देर में बुलाया था डॉक्टर साहब को, अभी तक आए नहीं, पता नहीं कितनी देर में आएंगे। कौन है? खुराना साहब है जी। डॉक्टर साहब आप बहुत लेट कर दिए, आ जाइए जल्दी। अच्छा, गेट खोला रहता है, बंद कर दें? गेट फेर दीजिएगा। अच्छा, बंद ना करें? और मतलब सटा दीजिएगा। बंद क्यों करवा रहे हो आप? अरे सटा दीजिएगा। अच्छा, बैठिए बैठिए। बताइए क्या परेशानी है आपको? आपको क्या परेशानी? बैठ। डॉक्टर, अरे खांसी है आपको? डॉक्टर साहब। हाँ जी, बोलो बोलो। खांसी है, खांसी है? जहाँ से सांस फूल रहा है, अभी चेक करते हैं। पेट में दर्द है, अभी चेक करते हैं। लगता है कि इन्फेक्शन भी हो गया है। अभी देखते हैं। आप तो बहुत देर पहले ही बुलाया था आज आपने। तो तुम्हें खांसी बहुत आ रही है, क्या खाए थे? मैंने सिंघाड़े खाए थे। सिंघाड़े खाए थे? अभी सिंघाड़े क्यों खा रहे हो आजकल? हाँ? सिंघाड़े मत खाओ आजकल, चलो और सिंघाड़े खा रहे हो तुम? मैंने कितनी देर फोन किया आपको, अब आ रहे हैं। अरे फोन तो किया था, हम भी बिजी थे क्लिनिक में। आपको पेट में तो इन्फेक्शन हो गया है। बहुत ही खांसी आ रही है डॉक्टर साहब। हाँ, अब आप ठंडी चीज नहीं खाएंगे, सही है? हाँ, ठंडी कोई भी चीज नहीं खाएंगे। और आपको मैं दवा दे देता हूँ। दवा दे दूँगा। इंजेक्शन लगा दीजिए। इंजेक्शन लगा दें? जी डॉक्टर साहब। चलो तो इंजेक्शन लगाता हूँ। इंजेक्शन तो मेरे यहाँ पर भी रखा हुआ था इसमें। अब कुछ दिन वाले ही छोड़ गए थे क्या? नहीं, एक तो उसमें रहता है, मेरा है तो आया रहता है इंजेक्शन। देख लीजिए। थोड़ा ऊपर जाओ थोड़ा। हाँ हाँ, आया बेटा। हाय। अरे क्यों नहीं होगा? बैठो, इधर आओ, लचना पड़ेगा इधर आप। ऐसा ना, हाँ हाँ, बस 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 जो। आई आई छोड़ी तो तेरी। ये डॉक्टर। लग गया लग गया लग गया बोलो। इंजेक्शन लगा दिया मैंने आपने, ठीक है? ठीक आप ठीक हो जाएंगे अब। और जो दवा ले लो, ये दवा पकड़ो, सही है? ठीक है आराम जी। मिल जाएगा। पर पता है काम क्या करते हो? रात को कोई काम नहीं करना है, शाम को सो जाना अच्छे से, और गर्म पानी पियो, ठंडा मौसम हो रहा है, समझे? हाँ, थोड़ा आराम से रहो। आपको आपको ज़्यादा सर्दी हो गया है, सही है? निमोनिया भी हो रहा है आपको, खांसी आ रहा है, एक एक कैप्सूल खा लेना दोनों में से, सही है? हाँ, और हम चलते हैं, जाएं? ठीक है। ठीक है जी, जाइए। ओके, हम जाएंगे, पहुँचे, सही है?